अभी मैं दिखा रहा हूँ आर ओ वाटर है कैसे सर्विस करते हैं, फिल्टर चेंज करते हैं। ये इसका एक्स्ट्रा फिल्टर है जिसके अंदर पीपी फिल्टर होता है, एंटी-स्पन फिल्टर। और इसको खोलते जैसे है, इसको कभी कभी नोजल खोलना है। अगर दो आदमी है तो इसको पकड़ के भी खोल सकते हैं, अगर अकेला खोलना है तो नोजल खोल सकते हैं, इसको रबर डाल के हम खोल सकते हैं। इसको घुमा दिया और ये खुल गया। ये देखिए ये इसका फिल्टर है जो काफ़ी ज़्यादा मिट्टी से भरा हुआ है। जैसे मैं दिखा रहा हूँ कितना मिट्टी है। यहाँ पर क्लीनिंग का कोई जिसकी हेड होता है सर्विस हम लोग मार मार के इसको ऐसे सर्विस करते हैं। हाथ धो लेने का। अभी हमें सर्विस नहीं करना है, काफ़ी ख़राब हो गया है। अरे अभी फिल्टर नया डाल रहा हूँ। खत्म हूँ। ये हो गया पीसी फिल्टर ना। अभी हमारे कंपनी का अल्कलाइन वाटर फिटिंग करने के टाइम में ध्यान देना है इन और आउट, ये दो चीज़ को ध्यान देना है। जो नल से आ रहा है पाइप वो इन में रहेगा और आउट का पाइप आर ओ में जाएगा। तो अभी मैं इन में इसको कनेक्ट किया जो नल से आ रहा है। पहले प्लग निकाला जाता है। पानी दे रहे हैं, अभी इसका पानी खाली कर रहे हैं। होल्ड कर तो मशीन उतारने के पहले पानी खाली करना है ताकि इसका वज़न कम हो जाए। ये जो मशीन है मशीन को निकाल लेता हूँ। ये थोड़ा सा ऊपर उठा करके फिर आगे की तरफ सीखना है। ये ऊपर गया है। अभी सबसे पहले हमें ये जो है इसका बॉडी कवर ओपन करना है। तो फिल्टर में मैं फिल्टर चेंज करने जा रहा हूँ। तो फिल्टर चेंज करने के लिए हमें कैसे निकालना है इसका नजर वो दिखाता हूँ। यहाँ पर डाल करके यहाँ पर डाल करके इसको थोड़ा बाहर के साइड में लेना है, खींचना है, ये निकल गया। तो दूसरा भी दिखाते हैं। यहाँ से जो फिल्टर मैं निकाल रहा हूँ ये कार्बन है। मैं अभी कार्बन दूसरा इसमें चेंज कर दूँगा। इसमें हमें ध्यान देना है मोटर से वो पानी आ रहा है तो यहाँ इनलेट एरो दिया हुआ है, ये सब में मुझे कनेक्ट करना है। पानी आएगा तो कार्बन से होकर के मेम्ब्रेन में जाएगा। इसके लिए मैं एरो वाला ए साइड में रखा हूँ मेम्ब्रेन से। अभी ये जो है ये मेम्ब्रेन है। मेम्ब्रेन को कैसे निकालते हैं,
ये दिखा रहा हूँ, यहाँ से इसको डिस्कनेक्ट किया हूँ। ये मेम्ब्रेन डाला हुआ है पहले से। अभी मैं इसमें सबसे स्टैंडर्ड हाई क्वालिटी 1 टोन का मेम्ब्रेन डाल रहा हूँ। रिंग को यहाँ पर लगाना है, इसके बाद मैं इसको फिटिंग कर दिया। अब ये फिटिंग हो गया है। अभी इसमें हम कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट करने के लिए डायरेक्टली इसमें पुश करना है। फिर मैं सेडिमेंट फिल्टर को निकाल रहा हूँ, जो काफ़ी कंजेस्टेड जगह पे है। फिर मैं इसका सेडिमेंट फिल्टर चेंज कर रहा हूँ, मुझे नया डालना है। ये अभी मैं सेडिमेंट फिल्टर को कनेक्ट कर दिया हूँ। इस तरह इनलेट करके इनलेट वाला इस साइड में आ गया। ये सब इसी लॉक में लगाने के लिए ताकि पानी का हाई प्रेशर होने की वजह से पाइप निकाल नहीं पाए। अभी इसका बड़े काम हो गया है। अगर पानी वगैरह कुछ गिरा है तो उसको हम साफ कर लेंगे और जो शॉर्ट सर्किट में होगा वो काफ़ी अंदर नहीं गया। अभी इसका स्टोर जो है इसको हम टाइप कर रहे हैं। अभी मशीन रेडी हो गया है। अभी इसको इंस्टॉल कर देते हैं। यहाँ पे जैसे ये रॉन्ग साइड है हमारा, हमें दिखेगा नहीं। जहाँ पे जो इसका होल है, होल के बीच में रखेंगे। दोनों साइड में मेरा उंगली है। मेरे स्टोर है तो स्टोर मेरे उंगली के दोनों उंगली के बीच में आना चाहिए। तो ये सबसे फिटिंग रहेगी। अभी इसका वायर कनेक्ट कर रहा हूँ। मैं डायरेक्ट ऑन कर दिया मशीन को, डायरेक्ट वायर से ही ये किया हुआ है। और यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि ये जो पानी वेस्ट कर रहा हूँ पहले इसको भर लेना है, नहीं तो क्लियर लॉक हो सकता है। इसलिए मैं पहले इसको बटन पर भर लेता हूँ। यहाँ पे कनेक्ट कर दिया हूँ। यहाँ से नल से पानी ऑन कर दिया है। मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे 0 दिख रहा है।
और ये जो है डायरेक्ट मैं मुंबई से हूँ, मुंबई के मीरा रोड में हूँ। ये डायरेक्ट यहाँ पे बीएमसी का पानी आता है। तो इसका TDS देखते हैं। ये पानी का TDS 89 है, 88, 89, ठीक है। और अभी हम देखते हैं इन RO मशीन का पानी ले रहे हैं। पहले इसको थोड़ा सा साफ़ कर देता हूँ ताकि उसका इसमें कुछ नहीं आए। अभी ये पानी को चेक करते हैं। इसका TDS सिर्फ 12 है, जो कि 12 बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमदायक भी है, ज़्यादा प्योर हो रहा है। ये देखा जाए तो RO के हिसाब से 30 के आसपास इसका पानी का ये होना चाहिए, जो सिर्फ 12 है। तो इसको हम एडजस्ट कर सकते हैं या फिर अल्कलाइन फ़िल्टर चेंज करके इसको ये मेंटेन कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू।